फाइनली हमारे चैनल पे 5000 सब्सक्राइबर पूरे हो चुके हैं। उसके लिए फ्रेंड्स तहे दिल से आपका बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आपके बिना ये पॉसिबल नहीं था। इसी तरीके का प्यार, इसी तरीके का सपोर्ट आप आगे को भी बनाए रखिएगा। फ्रेंड्स इससे पहले मैंने 5000 पूरे होने की खुशी में एक वीडियो डाला था। आप लोगों ने अगर वो वीडियो नहीं देखा है मेरा, तो प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियो देख लीजिए। और फ्रेंड्स इसी तरीके का प्यार आगे को भी प्लीज बरकरार रखिएगा, और मैं पूरी कोशिश करूंगा अच्छी से अच्छी वीडियो आपको देने की। सो फ्रेंड्स वीडियो अपनी स्टार्ट करते हैं। किस तरीके का मजा हमें देखने को मिलता है। आज हम इसी तरीके से देखेंगे दोनों। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम और यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स आज का जो वीडियो होने वाला है वो ओल्ड वर्सेस न्यू का साउंड टेस्ट कंपैरिजन है। फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको ये दिखाना चाह रहा हूँ कि जो मेरा 20 साल पुराना म्यूजिक सिस्टम है वो अभी लेटेस्ट म्यूजिक सिस्टम को कितनी साउंड के हिसाब से टक्कर दे पाता है। तो आप ये वीडियो को पूरी एंड तक देखिएगा और बिल्कुल स्किप मत करिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स लास्ट में मैं अपनी कुछ बातें भी आपसे शेयर करने वाला हूँ। सो फ्रेंड्स वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बिगिन। पुरानी वीडियोस में दिखाए हैं अपने दोनों मॉडल्स, और ये है देख लीजिए ओल्ड इज गोल्ड में सोनी का मॉडल दिखाया है, और जेब्रॉनिक की अभी मैंने लेटेस्ट बहुत सारी वीडियोस डाली हैं। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो उन्हें आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लीजिए, वहाँ आपको इन प्रोडक्ट्स के रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स आज मैं आपको इन दोनों का साउंड कंपैरिजन दिखाने वाला हूँ, और देखेंगे कि किस टेक्नोलॉजी में कितना अपग्रेडेशन हमें मिल गया है, और पुरानी जो टेक्नोलॉजी आती थी उस हिसाब से जो सिस्टम की आवाज़ है वो कितनी अच्छी हमें देखने को मिलती है। तो दोनों साइड बाय साइड हम कंपैरिजन दिखाएंगे आपको, और देखेंगे कि कितनी अच्छी क्वालिटी हमें दोनों में मिलती है, और पुराना वाला जो म्यूज़िक सिस्टम है वो कितना टक्कर हमारे नए वाले म्यूज़िक सिस्टम को दे पाता है। तो आप पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा, और इसमें आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अपने हेडफोन्स का यूज़ करिएगा ताकि आपको अच्छे से क्वालिटी का पता लग सके। तो देख लीजिए सामने हमने दोनों अपने म्यूज़िक सिस्टम रख रखे हैं, और इनमें अभी हम आपको अच्छे से साउंड टेस्ट दिखाने वाले हैं इनका। तो इस तरीके के कुछ स्पीकर्स हैं ये हमारे। फ्रेंड्स एक चीज़ और दिखा देता हूँ मैं आपको। इसके लिए जो मैंने अभी लेटेस्ट बोया का माइक परचेज़ करा था, उससे हम इसकी साउंड रिकॉर्ड करेंगे तो आपको क्लियरली पता लग जाएगा कि साउंड क्वालिटी जो आएगी वो बिल्कुल दोनों म्यूज़िक सिस्टम के से ही आएगी। तो उसको हम कनेक्ट करके आपको दिखाएंगे। तो देख लीजिए आप ये अभी हम इसे बॉक्स में रखा है, अभी बॉक्स से निकाल के कनेक्ट करके आपको दिखा देते हैं। तो देख लीजिए फ्रेंड्स ये हमने निकाल दिया है, और इसे अभी हम कनेक्ट करके स्पीकर के सामने रख देंगे ताकि फेयर कंपटीशन बने। तो देख लीजिए ये हमने वायर लगा रहे हैं, हम अपने फ़ोन पे प्लग इन कर रहे हैं, और ये देख लीजिए फ्रेंड्स ब्लूटूथ से हमने कनेक्ट कर रखा है पुराना वाला भी, ताकि इक्वल कंपटीशन बने, और माइक हमने लगा दिया है। देख लीजिए आप अच्छी से, और साउंड टेस्ट अपना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स अब हमने टावर स्पीकर ब्लूटूथ से कनेक्ट कर दिया है, और देख लीजिए माइक भी हमने यहाँ पे सामने रख दिया है। तो आपको क्वालिटी बिल्कुल इसी म्यूजिक सिस्टम की सुनाई देगी टावर स्पीकर की।
अब फ्रेंड्स मैं आपको इनको बिल्कुल एक्सट्रीम और इनके बिल्कुल हाई जोन पे बजा के दिखाता हूँ आपको। और न्यूज़पेपर का टेस्ट करेंगे हम, इसमें एक पेपर लगाऊंगा कि कितनी एयर प्रेशर दे रही है, तो उस हिसाब से हम देखेंगे और फिर देखेंगे कि साउंड किसका कितना पावरफुल आता है, कितनी पावरफुल बेस ये देते हैं। तो अपने टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, साउंड क्वालिटी तो मैंने आपको पूरी सुना दी और आपको समझ में भी आ गया होगा कि दोनों जो म्यूज़िक सिस्टम है उनकी साउंड क्वालिटी किस लेवल की थी। अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स सोनी की, तो आपको ये वीडियो देख के क्लियरली पता लग गया होगा कि जो सोनी के प्रोडक्ट होते हैं इनका जो साउंड होता है ये 10 साल हो जाए या 20 साल हो जाए, साउंड में फ़र्क नहीं आता है। तो इस वीडियो में आपको ये क्लियरली पता लग गया होगा, जबकि इसमें फ्रेंड्स ब्लूटूथ का ऑप्शन भी हमें देखने को नहीं मिलता था। इसमें भी हमने एक एक्सटर्नल ब्लूटूथ से इस डिवाइस को बजाया और जो क्वालिटी थी वो आपके सामने थी। और पिछली वीडियो में जब मैंने डाला था तो कंपैरिजन तो नहीं था, वो तो उसकी साउंड दिखाई थी। अब मैंने आपको लाइव दिखाया है कि अगर हम नया प्रोडक्ट खरीद के लाते हैं और हमारे पास भले सोनी का पुराना म्यूज़िक सिस्टम है, तो उसकी जो साउंड क्वालिटी होती है वो बहुत अलग होती है। अब मैं जेब्रॉनिक की बुराई नहीं कर रहा हूँ, जेब्रॉनिक का भी साउंड जो है, अब वो तो लेटेस्ट पीस है, उसमें तो साउंड जो है वो थोड़ा ज़्यादा हैवी था। और जो क्वालिटी होती है मेन क्या है कि क्रिस्पीनेस जो आ गई है, अभी क्लियरिटी जो है वो तो बहुत अच्छी है, क्योंकि हमें सिंगर से लेके हर एक इंस्ट्रूमेंट की आवाज़ बहुत क्लियरली सुनाई देती है। बट ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा चेंज आ गया है। टेक्नोलॉजी उस समय पे जो सोनी यूज़ करता था अपने म्यूज़िक सिस्टम में, वो अभी भी मतलब हमने जब सामने भी सुना तो अपना अगर मैं एक्सपीरियंस आपको शेयर करूं तो ज़्यादा फ़र्क नहीं था। मतलब आप ये मान लीजिए कि 19-20 का फ़र्क हमें साउंड क्वालिटी में देखने को मिल रहा था वहाँ पे। और हेडफोन में आपको भी क्लियरली पता लग गया होगा, क्योंकि हमने बिल्कुल माइक वहाँ पे स्पीकर के सामने रखा था, तो एग्जैक्ट आपको समझ में आ गया होगा। और तो टेक्नोलॉजी में अभी ज़्यादा चेंजेस उस लेवल से अगर हम सोनी को कंपेयर करें तो उतना फ़र्क नहीं है। बाकी प्रोडक्ट की वैलिडिटी की अगर मैं बात करूं तो आपको ये क्लियरली पता लग रहा होगा कि वैलिडिटी की अगर हम बात करते हैं तो ये एज अ बहुत ज़्यादा अच्छी होती है सोनी में। और अभी तक मैं जो पिछली वीडियो में बात भी करी थी कि अभी तक मैंने कितने म्यूज़िक सिस्टम बदले उनका पता भी नहीं है, मतलब कहाँ गए वो, बट ये म्यूज़िक सिस्टम आज तक ऐसे का ऐसे ही है। तो ये एक क्वालिटी होती है फ्रेंड्स, और अभी भी आगे को अच्छा सर्वाइव करेगा, वो इतना मुझे पूरा भरोसा है उस पर। बाकी एक आइडिया लेने के लिए कि अगर आप एक ब्रांडेड मतलब हैवी ब्रांड में चुनते हैं तो आपको ये क्वालिटी तो फ्रेंड्स डन मिलती है, और साउंड तो थोड़ा हैवी होता ही है उसमें। अगर आज की डेट में अगर आप सोनी का कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो डेफिनेटली उसका साउंड में थोड़ा फ़र्क तो ज़रूर होता है। तो ये सारी बातें हैं। बाकी आजकल जो लो ब्रांड हैं, लो ब्रांड तो नहीं कहेंगे, जो छोटे ब्रांड हैं अपने इंडियंस ब्रांड जो है वो भी काफ़ी अच्छी मेहनत कर रहे हैं और काफ़ी अच्छे म्यूज़िक सिस्टम निकाल रहे हैं। तो ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है। अब आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर आप बजट बढ़ा सकते हैं और अच्छा डाल सकते हैं तो डेफिनेटली आप सोनी परचेज़ कर सकते हैं, वो ज़्यादा लंबे टाइम तक आपका चलेगा और अच्छी साउंड देगा। प्लस अगर आप ज़्यादा स्पेंड नहीं करना चाहते हैं और हल्के बजट में ही एक अच्छा म्यूज़िक सिस्टम परचेज़ करना चाहते हैं तो एफएनडी, जेब्रॉनिक, टी सीरीज़, इंटेक्स, इनके भी म्यूज़िक सिस्टम आपको मार्केट में देखने को मिल जाते हैं और बहुत अच्छे हैं। कोई चेंज ही नहीं है ज़्यादा कि बहुत फ़र्क आएगा। 19-20 रहता है हर एक प्रोडक्ट, किसमें कुछ स्पेशलिटी अच्छी होती है तो किसी में कुछ स्पेशलिटी अच्छी होती है। तो ये सारी बातें हैं फ्रेंड्स, और आई होप, मुझे लगता है ऐसा कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर फ्रेंड्स पसंद आया है तो एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को,
और अगर आप नए हैं तो एक चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। जो साउंड टेस्ट और इसमें इंटरेस्ट है जिनका, तो उनको आप शेयर भी कर सकते हैं। अगला वीडियो जो मेरा आने वाला है वो आने वाला है कि आप होम थिएटर का जो सबवूफर होता है उसको आप कहाँ पे रखें ताकि आपका जो बेस है वो बहुत अच्छा आए। और फ्रेंड्स मैं ऐसी ट्रिक्स बताऊंगा आपको इसमें आपके रूम के हिसाब से, जहाँ पे अगर आप रखेंगे तो डेफिनेटली आपका जो बेस है वो काफ़ी अच्छा आ जाएगा। तो फ्रेंड्स अगली वीडियो मेरी इसी बेस पे आने वाली है, तो ज़रूर से आप बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।